हेलो एवरीवन। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और उसमें आपको साउंड नहीं आ रहा है, नहीं चल रहा है, या फ्रेंड्स साउंड प्रॉब्लम शो हो रही है वीडियो रिकॉर्डिंग करने पर। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे एंड कैसे सॉल्व करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक एंड शेयर जरूर करें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना होगा। मोबाइल की सेटिंग्स ओपन करेंगे, अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का। ये ऑप्शंस आपके डिवाइस में ऐप्स, एप्लीकेशन, ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट नेम से भी शो हो सकता है। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अब आपको सी ऑल ऐप्स पर क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल की ऑल एप्लीकेशन यहाँ पर शो हो जाएगी। इसी के अंदर कैमरा एप्लीकेशन शो होगा, कैमरा पे क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको स्टोरेज एंड कैश पे क्लिक करके यहाँ से क्लियर कैश एंड क्लियर स्टोरेज कर देना है, या फिर आपको यहाँ से क्लियर डाटा नेम से भी एक ऑप्शन मिल सकता है, क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर डाटा कर देना होगा क्लिक। इसके बाद बैक आना है, यहाँ पर परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर फ्रेंड्स वन बाय वन सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है, ऑन कर देना है फ्रेंड्स। अब यहाँ से आपको बैक आना है। इसे आप बैक आते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सिस्टम अपडेट या मोबाइल अपडेट नेम से एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपका मोबाइल यहाँ पर अपडेट बता रहा है, तो आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर क्लिक करके अपने मोबाइल को कम्प्लीटली अपडेट कर लेना होगा। ना करने के बाद फ्रेंड्स आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। आई होप वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।